मेरी पसंदीदा कविता की काव्य पाठ श्रृंखला में आज आप सुनिए हिंदी के सुप्रसिद्ध सुपरिचित वरिष्ठ कवि नरेश सक्सेना की कविताएं। उनकी पहली कविता का शीर्षक है हिस्सा। बह रहे पसीने में जो पानी है वो सूख जाएगा, लेकिन उसमें कुछ नमक भी है जो बचा रहेगा। बह रहे पसीने में जो पानी है वो सूख जाएगा, लेकिन उसमें कुछ नमक भी है जो बचा रहेगा। टपक रहे खून में जो पानी है वो सूख जाएगा। टपक रहे खून में जो पानी है वो सूख जाएगा, लेकिन उसमें कुछ लोहा भी है जो बचा रहेगा। एक दिन नमक और लोहे की कमी का शिकार तुम पाओगे खुद को और ढेर सारा खरीद भी लाओगे। एक दिन नमक और लोहे की कमी का शिकार तुम पाओगे खुद को और ढेर सारा खरीद भी लाओगे, लेकिन तब पाओगे कि अरे हमें तो अब पानी भी रास नहीं आता। एक दिन नमक और लोहे की कमी का शिकार तुम पाओगे खुद को और ढेर सारा खरीद भी लाओगे, लेकिन तब पाओगे कि अरे हमें तो अब पानी भी रास नहीं आता। तब याद आएगा वो पानी जो तुम्हारे देखते देखते नमक और लोहे का साथ छोड़ गया। एक दिन नमक और लोहे की कमी का शिकार तुम पाओगे खुद को और ढेर सारा खरीद भी लाओगे, लेकिन तब पाओगे कि अरे हमें अब तो पानी भी रास नहीं आता। तब याद आएगा वो पानी जो तुम्हारे देखते देखते नमक और लोहे का साथ छोड़ गया। दुनिया के नमक और लोहे में हमारा भी हिस्सा है। दुनिया के नमक और लोहे में हमारा भी हिस्सा है। तो फिर दुनिया भर में बहुत हुए खून और पसीने में हमारा भी हिस्सा होना चाहिए। दुनिया के नमक और लोहे में हमारा भी हिस्सा है। तो फिर दुनिया भर में बहुत हुए खून और पसीने में हमारा भी हिस्सा होना चाहिए। बह रहे पसीने में जो पानी है वो सूख जाएगा, लेकिन उसमें कुछ नमक भी है जो बच रहेगा। टपक रहे खून में जो पानी है वो सूख जाएगा, लेकिन उसमें कुछ लोहा भी है जो बच रहेगा। दुनिया के नमक और लोहे में हमारा भी हिस्सा है। तो फिर दुनिया भर में बहुत हुए खून और पसीने में हमारा भी हिस्सा होना चाहिए। एक दिन नमक और लोहे की कमी का शिकार तुम खुद को पाओगे और ढेर सारा खरीद भी लाओगे, लेकिन तब पाओगे कि अरे हमें तो अब पानी भी रास नहीं आता है। तब याद आएगा वो पानी जो तुम्हारे देखते देखते नमक और लोहे का साथ छोड़ गया था। दुनिया के नमक और लोहे में हमारा भी हिस्सा है। तो फिर दुनिया भर में बहुत हुए खून और पसीने में हमारा भी हिस्सा होना चाहिए। नरेश सक्सेना की एक और कविता, शीर्षक है सभी चीजें लौट आती हैं। जैसे नदी लौट आती है बारिश में, पेड़ों पर लौट आते हैं नए पत्ते वसंत में, वैसे ही लौट आते हैं पूर्वज पर्वों त्योहारों पर, वो हमारे साथ होते हैं।
जैसे नदी लौट आती है बारिश में, पेड़ों पर लौट आते हैं नए पत्ते वसंत में, वैसे ही लौट आते हैं पूर्वज। पर्वों त्योहारों पर वो हमारे साथ होते हैं। हमारे सीने में उनकी धड़कन, होठों पर उनके गीत, पांव में उनके पांव और हाथों में उनके हाथ होते हैं। हमारे सीने में उनकी धड़कन, होठों पर उनके गीत, पांवों में उनके पांव और हाथों में उनके हाथ होते हैं। जैसे नदी लौट आती है बारिश में, पेड़ों पर लौट आते हैं नए पत्ते वसंत में, वैसे ही लौट आते हैं पूर्वज। पर्वों त्योहारों पर वो हमारे साथ होते हैं। अचानक कोई चौंक कर कहता है, देखो देखो, नाना की नाक और अम्मा की आंखें, सुनो सुनो दादी की हंसी और पहचानो ये किसकी आवाज। अचानक कोई चौंक कर कहता है, देखो देखो, नाना की नाक और अम्मा की आंखें, सुनो सुनो दादी की हंसी और पहचानो ये किसकी आवाज। देखता हूं लौट आई है नई त्वचा मेरे घावों पर। देखता हूं लौट आई है नई त्वचा मेरे घावों पर। सभी चीजें लौट आती हैं तो जरूर लौट आएगी अन्याय से लड़ने की इच्छा और ताकत इस शरीर में। सभी चीजें लौट आती हैं तो जरूर लौट आएगी अन्याय से लड़ने की इच्छा और ताकत इस शरीर में। जैसे नदी लौट आती है बारिश में, पेड़ों पर लौट आते हैं नए पत्ते वसंत में, वैसे ही लौट आते हैं पूर्वज। पर्वों त्योहारों पर वो हमारे साथ होते हैं। नरेश सक्सेना की अगली कविता का शीर्षक है छिपकलियां। रोज सूरज डूबने के बाद अंधेरी दरारों से निकलती हैं छिपकलियां। रोज सूरज डूबने के बाद अंधेरी दरारों से निकलती हैं छिपकलियां और रोशनी का इंतजार करती हैं, सुबह का नहीं। रोज सूरज डूबने के बाद अंधेरी दरारों से निकलती हैं छिपकलियां और रोशनी का इंतजार करती हैं, सुबह का नहीं। क्योंकि धूप उनकी कोई मदद नहीं करती कीड़े फंसाने में। उखड़े हुए प्लास्टर के साथ गिरती हैं छिपकलियां। उखड़े हुए प्लास्टर के साथ गिरती हैं छिपकलियां। छिपकलियां चाहती हैं प्लास्टर मजबूत हो। उखड़े हुए प्लास्टर के साथ गिरती हैं छिपकलियां। छिपकलियां चाहती हैं प्लास्टर मजबूत हो। रातों को रोशनी का इंतजाम ठीक हो, और अगर झड़ता है प्लास्टर तो सबका सब जल्दी से झड़ जाए। ईंटों का जोड़ जोड़ कीड़ों से भर जाए। उखड़े हुए प्लास्टर के साथ गिरती हैं छिपकलियां। छिपकलियां चाहती हैं प्लास्टर मजबूत हो, रोशनी का इंतजाम ठीक हो, और अगर झड़ता है प्लास्टर तो सबका सब जल्दी से झड़ जाए। ईंटों का जोड़ जोड़ कीड़ों से भर जाए। रोज सूरज डूबने के बाद, रोज सूरज डूबने के बाद अंधेरी दरारों से, फाइलों से, अखबारों से निकलती हैं छिपकलियां। रोज सूरज डूबने के बाद अंधेरी दरारों से निकलती हैं छिपकलियां और रोशनी का इंतजार करती हैं, सुबह का नहीं। क्योंकि धूप उनकी कोई मदद नहीं करती कीड़े फंसाने में। और अब सुनिए नरेश सक्सेना की एक और कविता। शीर्षक है अच्छे बच्चे। अच्छे बच्चे, कुछ अच्छे बच्चे बहुत अच्छे होते हैं। कुछ बच्चे बहुत अच्छे होते हैं। वो गेंद और गुब्बारे नहीं मांगते, मिठाई नहीं मांगते, जिद नहीं करते,
और मचलते तो हैं ही नहीं। कुछ बच्चे बहुत अच्छे होते हैं। वो गेंद और गुब्बारे नहीं मांगते, मिठाई नहीं मांगते, जिद नहीं करते और मचलते तो हैं ही नहीं। बड़ों का कहना मानते हैं, वो छोटों का भी कहना मानते हैं, इतने अच्छे होते हैं। बड़ों का कहना मानते हैं, वो छोटों का भी कहना मानते हैं, इतने अच्छे होते हैं। इतने अच्छे बच्चों की तलाश में रहते हैं हम। इतने अच्छे बच्चों की तलाश में रहते हैं हम, और मिलते ही उन्हें ले आते हैं घर। अक्सर 30 रुपए महीने और खाने पर। इतने अच्छे बच्चों की तलाश में रहते हैं हम, और मिलते ही उन्हें ले आते हैं घर। अक्सर 30 रुपए महीने और खाने पर। कुछ बच्चे बहुत अच्छे होते हैं। वो गेंद और गुब्बारे नहीं मांगते, मिठाई नहीं मांगते, जिद नहीं करते और मचलते तो हैं ही नहीं। इतने अच्छे बच्चों की तलाश में रहते हैं हम, और मिलते ही उन्हें ले आते हैं घर। अक्सर 30 रुपए महीने और खाने पर। नरेश सक्सेना की एक और कविता, शीर्षक है जिंदा लोग। जिंदा लोग ज्यादा देर इंतजार नहीं करते। इंतजार तो लाशें भी नहीं करती। एक दिन हद से हद दो, बस इसके बाद वो हवा में उड़ने लगती हैं। जिंदा लोग ज्यादा देर इंतजार नहीं करते। इंतजार तो लाशें भी नहीं करती। एक दिन हद से हद दो, बस इसके बाद वो हवा में उड़ने लगती हैं। पीछा करती, घेरती, सीने पर हो जाती हैं सवार। पीछा करती, घेरती, सीने पर हो जाती है सवार, और वसूल करके छोड़ती हैं अपनी जायज नाजायज हकों को। पीछा करती, घेरती, सीने पर हो जाती हैं सवार, और वसूल करके छोड़ती हैं अपने जायज नाजायज हकों को। लाशों को हमसे ज्यादा हवा चाहिए। लाशों को हमसे ज्यादा हवा चाहिए, उन्हें हमसे ज्यादा पानी चाहिए, उन्हें हमसे ज्यादा बर्फ चाहिए, उन्हें हमसे ज्यादा आग चाहिए। उन्हें चाहिए इतिहास में हमसे ज्यादा जगह। लाशों को हमसे ज्यादा हवा चाहिए, उन्हें हमसे ज्यादा पानी चाहिए, उन्हें हमसे ज्यादा बर्फ चाहिए, उन्हें हमसे ज्यादा आग चाहिए, उन्हें चाहिए इतिहास में हमसे ज्यादा जगह। इससे पहले कि वो घेर ले सारी जगह, इससे पहले कि वो घेर ले सारी जगह, मैं कहता हूं कि इंतजार करती होंगी नदियां बारिश का वर्ष भर। बसंत का इंतजार करते होंगे वृक्ष, लेकिन लोग, जिंदा लोग ज्यादा देर इंतजार नहीं करते। इससे पहले कि वो घेर ले सारी जगह, मैं कहता हूं कि इंतजार करती होंगी नदियां बारिश का वर्ष भर। बसंत का इंतजार करते होंगे वृक्ष, लेकिन लोग, जिंदा लोग ज्यादा देर इंतजार नहीं करते। मुश्किलें, मुसीबतें और मौत तो आती ही हैं। मुश्किलें, मुसीबतें और मौत तो आती ही हैं, लेकिन इससे पहले कि कोई संकट उन्हें चुने, वो खुद चुन लेते हैं अपना मनचाहा संकट। मुश्किलें, मुसीबतें और मौत तो आती ही है, लेकिन इससे पहले कि कोई संकट उन्हें चुने, वो खुद चुन लेते हैं अपना मनचाहा संकट। चुन लेते हैं अपने मरने की सही जगह और वक्त। चुन लेते हैं अपने मरने की सही जगह और वक्त।
बार बार नहीं मरते जिंदा लोग, ज्यादा देर इंतजार नहीं करते। बार बार नहीं मरते जिंदा लोग, ज्यादा देर इंतजार नहीं करते। जिंदा लोग ज्यादा देर इंतजार नहीं करते, इंतजार तो लाशें भी नहीं करती। एक दिन हद से हद दो, बस इसके बाद वो हवा पे उड़ने लगती हैं। लाशों को हमसे ज्यादा हवा चाहिए, उन्हें हमसे ज्यादा पानी चाहिए, उन्हें हमसे ज्यादा बर्फ चाहिए, उन्हें हमसे ज्यादा आग चाहिए, उन्हें चाहिए इतिहास में हमसे ज्यादा जगह। इससे पहले कि वो घेर ले सारी जगह, मैं कहता हूं कि इंतजार करती होंगी नदियां बारिश का वर्ष भर, बसंत का इंतजार करते होंगे वृक्ष, लेकिन लोग, जिंदा लोग ज्यादा देर इंतजार नहीं करते।